आज मैं आपको सर्दी जुकाम एवं उससे होने वाली समस्या साथ ही उसके उपचार बताने जा रहा हूं। दोस्तों, सर्दी जुकाम एक वायरस के कारण होता है। 200 से अधिक प्रकार के वायरस इस बीमारी के लिए जिम्मेदार होते हैं, लेकिन राइनोवायरस इनका सबसे आम प्रकार है। 50% सर्दी जुकाम के मामलों के लिए जिम्मेदार माना जाता है। कोरोना वायरस, रेस्पिरेटरी सिंसिशल वायरस, इन्फ्लुएंजा और पैरा इन्फ्लुएंजा कुछ अन्य ऐसे वायरस हैं जिसकी वजह से सर्दी जुकाम हो सकता है। सर्दी जुकाम के शारीरिक लक्षण: थकान, ठंड लगना, शरीर में दर्द, हल्का बुखार, सीने में तकलीफ महसूस होना, गहराई से सांस लेने में कठिनाई। इसके क्या क्या रोकथाम एवं उपचार हैं? शरीर को गर्म रखने के लिए थोड़े अधिक गर्म कपड़े पहनें। स्वच्छता का ध्यान रखें। नियमित रूप से स्किन को मॉइस्चराइज करें। ठंडा पानी पीने से बचें। तेज गर्म पानी के स्नान से बचें। पौष्टिक भोजन करें एवं होम्योपैथी मेडिसिन अचेनिल ड्रॉप 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में 2 बार लें। धन्यवाद।